तारीक मोहरम ची आठवी तारीख निमित्त हाजी फुलांची चादर अर्पण करणे व शरबत वाटप कार्यक्रमाचे आयोजन करण्यात आले पोलीस निरीक्षक ज्योती गडकरी यांच्या हस्ते सवारीवर फुलांची चादर अर्पण करण्यात आली या प्रसंगी प्रमुख पाहुणे म्हणून पोलीस निरीक्षक ज्योती गडकरी मॅडम व पोलीस कॉन्स्टेबल तांबे मॅडम सैयद साबीर अली सैयद गालिब अली सैयद मोहम्मद अली सैयद मौलाना रबर अली सैयद सय्यद बिलाल सैयद मुस्तकीन शेख आयान शेहजान रंगरेज उजैफा जनाब मुज्जू शेख सय्यद जाफर अली सय्यद मेहंदी अली सय्यद आसिफ अली सैयद जायद अली सैयद नदीम अली सैयद फौजान अली सैयद अब्बास सैयद उवेज अली सय्यद अमान अली सह अनेक मान्यवर उपस्थित होते मोहरमच्या निमित्ताने एकोप्याचा व सामाजिक सवलत्याचा संदेश देत नागरिकांना महाप्रसाद व वा शरबत वाटप करण्यात आले कार्यक्रम यशस्वी करण्यासाठी ट्रस्टच्या कार्यकर्त्यांनी विशेष परिश्रम घेतले सर्व शुभेच्छा ने नेहमी आपल्याकडून सहकार्य होतो असं एकदा सर्व मोहरम शुभेच्छा मुहर्रम की आज आठ तारीख सैयद हाजी अहमदुद्दीन रहमत आ दरबार से इमाम हुसैन सरकार के यहाँ पे चद्दर शरबत और कुछ तबर तब्रु खाने के लिए यहाँ पे तकसीम हुए ना तो सलाम हुआ और हमारे एडिशनल पुलिस तो डिपार्टमेंट के ज्योति गडकरी मैडम तामे मैडम उनके हँसित चद्दर चढ़ाई गई उसी तरह हमारे दोस्त डॉक्टर रिजवान और हमारे ताज भाई और हमारे जितने भी ग्रुप के लोग हैं सब इस महफिल में शामिल थे मैं उनका तय दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ और ये एक ऐसी बारगाह है कई सालों से हिंदू मुस्लिम साथ में मिलके ये महरम के सभी प्रोग्राम मनाते हैं मैं इमाम हुसैन की सवारी पे ये दुआ करूंगा कि हमारे शहर नगर में सुख और शांति हमेशा बनी रहे और जो मंसूबे बना के इस शहर की फिजा ख़राब करना चाह रहे हैं उनको भी नए हिदायत दिए और उनके भी दिलों को फेर दे ऐसी मैं इमाम हुसैन की बारगाह में दुआ करूंगा जय हिंद जय महाराष्ट्र असलकुम